क्या आपको या आपके बच्चे को बहुत जल्दी खांसी या जुकाम हो जाता है और आपको ऐसा लगता है कि इसमें होम्योपैथी क्या काम करेगी या होम्योपैथी तो बहुत देर से असर दिखाती है, तो ये बिल्कुल गलत है। ये एक मिथ है। खांसी हो, जुकाम हो, बुखार हो, आप होम्योपैथी मेडिसिन लें। होम्योपैथी एक्यूट डिजीजेस में भी बहुत यूजफुल है। इसमें आपको बहुत जल्दी रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, प्लस होम्योपैथी मेडिसिन से आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी, जिससे बार बार आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगी। थैंक यू।